हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक हंट वाईटी पर। तो फ्रेंड्स, अगर आप यूज़ करते हो Xiaomi 11 Lite Any या फिर Xiaomi 11 Lite Any 5G या फिर आप Xiaomi का कोई भी डिवाइस यूज़ करते हो और अगर आपका ईयर स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है आफ्टर सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद या फिर MIUI 13 के अपडेट के बाद, अगर आपका ईयर स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, अगर आप किसी से बात करते हैं अपने फ़ोन में और सामने वाले का आवाज़ आपको सुनने को नहीं मिलता है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ढेर सारे लोग को अपने फ़ोन में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद क्या हो रहा है कि उनका ईयर स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, वो किसी से बात नहीं कर पा रहे फ़ोन में और फ़ोन में बहुत ही प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो गैस, आज के मैं अपने वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स, कुछ ऐसे ट्रिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अगर आप इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं तो आपके फ़ोन का जो ईयर स्पीकर वो ठीक हो जाएगा और आपका फ़ोन आपको पहले की तरह देखने को मिल जाएगा। आपका फ़ोन का जो ईयर स्पीकर की जो प्रॉब्लम ये पूरी तरह से फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गैस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गैस, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल में जो बेल आइकन गैस उसे ऑल पर प्रेस कर देना ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और गैस, अगर अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो आप इसे भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं यहाँ भी हर एक न्यूज़ इन्फॉर्मेशन सबसे पहले शेयर करते रहता हूँ। तो फटाफट आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए गैस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के सेटिंग में और सेटिंग में जाने के बाद गैस आपको जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के एडिशनल सेटिंग्स में। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्लियर स्पीकर, आपको यहाँ पर जाना है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है क्लियर स्पीकर और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि प्ले ए 30 सेकंड ऑडियो टू क्लियर द स्पीकर। तो आपको ये कर लेना। जैसे आप यहाँ पर टैप करके इसको इनेबल करेंगे तो यहाँ पर एक साउंड आपको सुनने को मिलेगा। आपको अपना वॉल्यूम को पूरा फुल कर देना तो आपको ये वाला साउंड सुनने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है क्लियर टेक 30 सेकंड। आपको 30 सेकंड तक इस म्यूजिक को बजते रहने देना है फुल वॉल्यूम में, ताकि अगर आपके फ़ोन के ईयर स्पीकर में या फिर स्पीकर में कोई भी डस्ट वगैरह होगा तो वो निकल जाएगा। और जब भी आप इसे टेस्ट करें तो आपका फ़ोन का कवर केस निकला हुआ होना चाहिए और आप अपने फ़ोन को हाथ पर रख के इस तरह थोड़ा डाउन करके रख लीजिए ताकि कोई भी डस्ट वगैरह तो निकल जाए। तो ये वाला ट्रिक आप जरूर से जरूर फॉलो कर लेना। और अगर इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो अब आपको करना क्या, आपको जाना बैक। और बैक में गैस जाने के बाद आपको जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के डायल पैड पे। यहाँ पर आपको जाना है, डायल पैड पे आपको एक कोड डायल करना है *#6484###। आप जैसे यहाँ पर ये डायल करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है रिसीवर। तो रिसीवर पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको जो भी साउंड सुनने को मिलेगा आपको उसको ध्यान से सुनना है और उसको यहाँ पर डायल करना है। तो जैसे यहाँ पर आपको सुनने को मिल रहा होगा 65 यहाँ पर, तो मुझे भी डायल करना है 6 और 5 और यहाँ पर कर देना है पास, मतलब कि साउंड अच्छा से मुझे सुनने को मिला। तो ये सब करना है आपको। और यहाँ पर आपको जो नीचे का स्पीकर है यहाँ पर आप ये चेक हो रहा है 8 7, ये भी सही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोनों मेरा पूरा तरह से क्लियर हो चुका है। फिर यहाँ पर 6 और 2, फिर इसको भी कर देते पास। तो यहाँ पर पास हो चुका है। तो कैसे ये सब करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा कि रिसीवर भी पास है और बॉटम स्पीकर भी पास है और टॉप स्पीकर भी पास है, मतलब कि मेरे ये तीनों के तीनों एकदम ठीक से वर्क कर रहा है। कोई भी तरह का मुझे इसमें प्रॉब्लम वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है। तो गैस, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर अगर आपको फेल देखने को मिलता है तो इसका मतलब ये है कि आपके फ़ोन में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको विजिट करना पड़ेगा MI के सर्विसिंग सेंटर और वहाँ पर आपको ये सब बता देना कि आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है। हो सकता है कि ये कोई हार्डवेयर का प्रॉब्लम होगा तो वो लोग हार्डवेयर को रिप्लेस करके आपका फ़ोन आपको ठीक करके दे देंगे। फिर भी आप घर में ये सब ट्रिक को एक बार जरूर से जरूर फॉलो कर लेना। तो यहाँ पर आपका ये टेस्ट हो चुका है, तो ये सब आप एक बार जरूर से जरूर टेस्ट कर लेना। और गैस, ये सब करने के बाद अगर आपके फ़ोन में फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के सेटिंग में। और गैस, आपको जाना पड़ेगा अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन में। और अबाउट फ़ोन में आपको देखने को मिलेगा कोई भी अगर सॉफ्टवेयर का अपडेट आया है तो अपडेट कर लेना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमें अपने फ़ोन में ढेर सारे बग वगैरह देखने को मिलते हैं। कई बार क्या होता है कि अपडेट के साथ ही बग देखने को मिलते हैं, तो इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। लेकिन नेक्स्ट वाले अपडेट में क्या होता है कि वो बग फिक्स हो जाता है। तो आप एक बार ये सब ट्राई कर लेना। बाकी गैस, आपका फ़ोन का जो स्टोरेज है वो आपको कम से कम 50% तक आपको खाली रखना है ताकि आपका फ़ोन अच्छे से वर्क करे। और गैस, कभी भी आप अपने फ़ोन में हैवी मोटे मोटे जो कवर केस होते हैं उनका यूज़ मत करना। उससे क्या होता है कि हमारा फ़ोन का ईयर स्पीकर हो या फिर स्पीकर हो वो दब जाता है, जिसकी वजह से भी ये सब प्रॉब्लम वगैरह देखने को मिलता है। और जो भी टिप्स और ट्रिक्स मैंने आपके साथ शेयर किया है आप इसे कवर केस को निकाल के अपने फ़ोन में ट्राई करना। बाकी गैस, आप अपना ईयर स्पीकर और स्पीकर को साफ करते रहना। तो गैस, इस वीडियो से अगर आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो जाता तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर नहीं होता तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी आपके साथ ट्रिक्स और टिप्स शेयर करूँगा जिससे ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में ठीक हो जाएगी। बाकी गैस, अगर आपके फ़ोन में कोई और प्रॉब्लम है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हैं या फिर आप मुझे मेरे टेलीग्राम पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो गैस, उम्मीद करता कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बगल में जो बेल आइकन गैस इसे ऑल पर प्रेस कर देना ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तब तक के लिए गैस, मिलता है अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।